आज सकाळ 15टी बड़ खबर रही वीडियो को शेष पर्यंत देखिए। आपको अनुरोध कि टिके समय दे समस्ते वीडियो को शेष पर्यंत देखिए, जहाद्वारा देश विदेश नहीं आपण जिलार खबर समस्त गुरुत्वपूर्ण खबर अपडेट आगुक आउ किछि मिनिट मध्य पाइबे। ता पूर्व जदि एपर्यंत वीडियो को समस्त लाइक करना एवं समस्ते वीडियो को गोटे लाइक रखिए, अलग सांगसाथी समस्त को शेयर करेंगे, आपन को भल पाइबा देवे। ता सहित जदि चैनल को सब्सक्राइब करना एवं चैनल को सब्सक्राइब कर दिंतु, आ पाखे आसुवा ऑल बेल आइकन दबाई दिंतु, जहाँफल परवर्ती वीडियो अपडेट सर्वप्रथम पाइपर। संपूर्ण खबर पर नजर पकेबा। आज सकाळ प्रथम खबर, दीपावली पे आज अपराह्न गड़बनी मो बस। केवल 15टी रूट्रे अपराह्न 2टा पर्यंत मो बस चलो। एपरिकी पास काउंटर और मास्टर कैंटीन टर्मिनाल बंद रही कटक नहीं सीआरटीयू बा कूट पक्षर शुक्रवार सूचना दी जाएगी। देखंतु केवल यही सब रूट्रे केवल मो बस चलो दिन 2टा पर्यंत। परवर्ती खबर, भगवान रामंक नगरी अयोध्या पालन होची ऐतिहासिक दीपावली। रेकर्ड संख्यक 5,50,000 दीप प्रज्वलित कराई आरंभ होती अयोध्या दीपोत्सव, जहाँकि उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ निजे श्री राम जन्मभूमि में पहुंची, जहाँकि रामलीला दर्शन करने सहित दीप प्रज्वलन करछंती। संपूर्ण अयोध्या सहर दीप आलोक झलसी उठी सूचना मिली। परवर्ती खबर, स्कूल पाठ्यक्रम रे स्थान पाइब वंदे उत्कल जननी। 4.5 कोटी ओडिया हृदयर गीत वंदे उत्कल जननी एणिकी माध्यमिक स्तर रे स्कूल पाठ्यक्रम रे स्थान पाइब। नवम और दशम श्रेणी रे पाठ पढ़ुवा छात्र छात्री क्रांत कवि लक्ष्मीकांत महापात्र यही काल जयंती कृति पढ़ार सुजोग पाइबे। मुख्यमंत्री अनुरोध क्रमे शुक्रवार ए संक्रांत रे सरकारी विज्ञप्ति प्रकाश पाई सारी। सूचनायोग्य जे निकट राज्य सरकार वंदे उत्कल जननी संगीत को राज्य संगीतर मान्यता प्रदान करिसेंती। मुख्यमंत्री अनुरोध क्रमे गत मे 30 रे सारा राज्य तथा सारा विश्व रे कोण अनुकोण रे थिबा ओडिया भाई भौणींकर यह संगीत एक समय गान करे, जहाँकि भव्य परिस्पर सृष्टि करथिला, जहाँकि एबे स्कूल पाठ्यक्रम जहाँकि वंदे उत्कल को स्थान दिया जाइए। परवर्ती खबर, मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक आज 5T कार्यक्रम अधीन कृषक कृषि कर्मचारी मानक पई कृषक डाटाबेस, कृषि सामग्री विक्रेता मानक पई ऑनलाइन लाइसेंस प्रदान, दक्ष कर्मचारी मानक पई प्रोत्साहन कार्यक्रम आदि विभिन्न ऑनलाइन कार्यक्रम शुभारंभ करिसेंती। यह सहित सबु चाषी मानकु कृषक परिचय पत्र मध्य दिया जिवो। यह द्वारा चाषी माने सहजरे विभिन्न सरकारी सुविधा पाई परिबे। कृषक ओडिशा कार्यक्रम रे राज्यर 76 लाख चाषी मानकु नेई कृषक डाटाबेस शुभारंभ होछि, ताकि एही डाटाबेस जांच प्रक्रिया 100 दिन मध्य संपूर्ण करा जाई कृषक मानकु परिचय पत्र प्रदान करा जिवो। यह द्वारा कृषक माने विभिन्न योजना और सेवार जहाँकि सुलभ अति शीघ्र मध्य पाई परिबे, जहाँकि एणिकी 100 दिन भितर कृषक मानकर परिचय पत्र सहित कृषक मानक सहायता मध्य दिया जाए नहीं मुख्यमंत्री बहुत बड़ घोषणा करछंती 5T अधीन। परवर्ती खबर, डिसेम्बर रे आसुची कोरोना टीका। विश्वर सबुठार बड़ टीका तैयारी कंपनी भारतर सेरम इंस्टीट्यूट सूचना देछि जे डिसेम्बर सुधा कोरोना टीका 10 कोटी डोज प्रस्तुत हो। टीका व्यवहार पाई जरूरी अनुमति मिलिले डिसेम्बर रे एही टीका भारत में उपलब्ध हो, जहाँकि सेरम इंस्टीट्यूट कही। ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय और एस्ट्राजेनेका मिलित भाव विकसित करुवा कोरोना टीका को कोवैक्सीन ना प्रस्तुत कर सेरम इंस्टीट्यूट, जहाँकि एबे टीका बर्तमान डिसेम्बर आर मासरे आसुची 10 कोटी डोज एबे भारतीयों को दिया जाए सूचना मिली। परवर्ती खबर, दूरदर्शन ओडिया चैनल रे शिक्षाभित्तिक कार्यक्रम शिक्षा पदार्पण नवेम्बर 16 रु आरंभ हो नवेम्बर 20 पर्यंत चलो। यह प्रत्येक नवम श्रेणी छात्र छात्री अपराह्न 3:30 रु 4:30 पर्यंत दूरदर्शन ओडिया चैनल रे शिक्षा पदार्पण कार्यक्रम प्रसारित हो। से सोमवार शुक्रवार पर्यंत 30 मिनिट लेखाएं 2टी विषय प्रसारण करा। यही कार्यक्रम दशम और द्वादश श्रेणी छात्र छात्री पूर्वाह्न 10टा रु मध्याह्न 12टा पर्यंत प्रसारण करा। यह व्यतीत प्रथम श्रेणी रु अष्टम श्रेणी छात्र छात्री पूर्वाह्न 10टा रु 10:30 पर्यंत रेडियो पाठशाला कार्यक्रम प्रसारित हो। यह कार्यक्रम संपर्क में छात्र छात्री एवं से पितामाता अभिभावक को अवगत कराई सहित यार अधिक प्रचार और प्रसार करने को विद्यालय और गणशिक्षा विभाग सूचना दी जाएगी। परवर्ती खबर,
କାଲି ଧନତେରସ ଉପଲକ୍ଷେ ବିଭିନ୍ନ ସୁନା ଗହଣା ଦୋକାନରେ ଲୋକଙ୍କ ପ୍ରବଳ ଭିଡ଼ ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଥିଲା। ଫଳରେ କେତେକ ସ୍ଥାନରେ କୋଭିଡ ନିୟମ ମଧ୍ୟ ଉଲ୍ଲଂଘନ ହେଉଥିବା ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଥିଲା। ଏହି କ୍ରମରେ କୋଭିଡ ନିୟମ ଉଲ୍ଲଂଘନ ଅଭିଯୋଗରେ କଟକ ସହରର 12ଟି ଅଳଙ୍କାର ଦୋକାନ ଉପରେ ଚଢ଼ାଉ କରି ଫାଇନ୍ ଭାବେ 72,000 ଟଙ୍କା ଆଦାୟ କରିଛି ସିଏମସି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର, ପାକିସ୍ତାନକୁ ମହଙ୍ଗା ପଡ଼ିଲା ସୀମାରେ ଅସ୍ତ୍ରବିରତି ଉଲ୍ଲଂଘନ। ପାକିସ୍ତାନ ସୀମାରେ ଥିବା ବ୍ୟାଙ୍କର ଧ୍ୱଂସ କରିବା ସହିତ 8 ପାକିସ୍ତାନୀ ଯବାନଙ୍କୁ ନିପାତ କରିଛି ଭାରତୀୟ ସେନା। ଉତ୍ତର ଜାମ୍ମୁ କାଶ୍ମୀର ଏଲଏସିକୁ ଲାଗି ରହିଥିବା 3ଟି ସେକ୍ଟରରେ ପାକିସ୍ତାନୀ ଯବାନମାନେ ଅସ୍ତ୍ରବିରତି ଉଲ୍ଲଂଘନ କରି ଆକ୍ରମଣ କରିଥିଲେ। ଏହାର ମୁହୂର୍ତ୍ତରେ ଜବାବ ଦେଇଛନ୍ତି ଭାରତୀୟ ସେନା। ଭାରତୀୟ ସେନା ସୂଚନା ଅନୁସାରେ ଯାହାକି ପାକିସ୍ତାନର 2ରୁ 3 ଜଣ ଯାହାକି ଏସ୍ଏସ୍ସି କମାଣ୍ଡର ଥିବା ଜଣାପଡ଼ିଛି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର, ଥାନାର ଦ୍ୱାରସ୍ଥ ହେଲେ ଦିବ୍ୟାଶ୍ରୀ। ସମାଜସେବୀ ଆଦିତ୍ୟ ଦାସଙ୍କ ମୃତ୍ୟୁ ଘଟଣାରେ ଏୟାରଫିଲ୍ଡ ଥାନା ଦ୍ୱାରସ୍ଥ ହୋଇଛନ୍ତି ଦିବ୍ୟାଶ୍ରୀ। ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ସୋସିଆଲ ମିଡ଼ିଆ ବିରୋଧରେ ଆଣିଲେ ଅଭିଯୋଗ। ସମ୍ପୃକ୍ତ ସୋସିଆଲ ମିଡ଼ିଆ ଦିବ୍ୟାଶ୍ରୀଙ୍କ ନାଁରେ ଅପପ୍ରଚାର କରିବା ଅଭିଯୋଗ ହୋଇଛି। ସୋସିଆଲ ମିଡ଼ିଆର ଯାହାକି ସୁଭାଶିଷ ଷଡ଼ଙ୍ଗୀଙ୍କ ନାଁରେ ଅଭିଯୋଗ କରିଥିଲେ ଦିବ୍ୟାଶ୍ରୀ। ଯାହାକି ସୁଭାଶିଷଙ୍କୁ ଯାହାକି ଜାମିନ ନ ଦେବା ପାଇଁ ଦିବ୍ୟାଶ୍ରୀ ନିବେଦନ କରିଥିବା ସୂଚନା ମିଳିଛି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର, ଜାଲରେ ଫସିଲା 28 କେଜିର ଭେକଟି ମାଛ 4 ଲକ୍ଷରେ କିଣିଲା କୋଲକାତାର ଔଷଧ କମ୍ପାନୀ। ସୂଚନା ଅନୁସାରେ ଓଡ଼ିଶା ସୀମାନ୍ତ ପଶ୍ଚିମବଙ୍ଗ ଦୀର୍ଘା ମୁହାଣରେ ଗୁରୁବାର ଏକ 28 କେଜି ଓଜନର ବିରାଳ ଭେକଟି ମାଛ ମତ୍ସ୍ୟଜୀବୀଙ୍କ ଜାଲରେ ଧରାପଡ଼ିଥିଲା। ଉକ୍ତ ମାଛକୁ ଯାହାକି କେଜି ପ୍ରତି 1600 ଟଙ୍କା ମୂଲ୍ୟରେ ଯାହାକି ଆଜି କୋଲକାତାର ଏକ ଔଷଧ ତିଆରି କମ୍ପାନୀ କିଣିଥିବା ଜଣାପଡ଼ିଛି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର, ରାଜ୍ୟରେ ଆଉ ବିଜ୍ଞାପିତ ବଜାର ଅଞ୍ଚଳ ରହିବ ନାହିଁ। ରାଜ୍ୟ ମଧ୍ୟରେ ବଜାର ବିଭାଜନକୁ ସରକାର ରୁଦ୍ଧ କରିଛନ୍ତି। ଗୋଟିଏ ରାଜ୍ୟ ଗୋଟିଏ ବଜାର ନିୟମ ଲାଗୁ କରାଯାଇଛି। ରାଜ୍ୟ ସରକାର ଏ ସଂକ୍ରାନ୍ତରେ ଆଦେଶ ଜାରି କରିଛନ୍ତି। ଏହି ଆଦେଶରେ ଆଜି କ୍ୟାବିନେଟ୍ ମୋହର ବାଜିଛି। ଏଣିକି କୃଷି ଉତ୍ପାଦନକୁ ବିକ୍ରି କରିବା ପାଇଁ କୌଣସି ପ୍ରକାର ଭୌଗୋଳିକ ପ୍ରତିବନ୍ଧକ ଆଉ ରହିବ ନାହିଁ। କୃଷକମାନେ ସେମାନଙ୍କ ଉତ୍ପାଦନକୁ ରାଜ୍ୟ ଭିତରେ ବିନା ବାଧାରେ ଯେକୌଣସି ସ୍ଥାନରେ ବିକ୍ରି କରିପାରିବେ। ସାରା ଦେଶରେ କୃଷି ବଜାର କ୍ଷେତ୍ରରେ ସଂସ୍କାର ଆଣିବା ପାଇଁ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର କୃଷି ସମବାୟ ଓ କୃଷକ କଲ୍ୟାଣ ମନ୍ତ୍ରାଳୟ କୃଷି ଉତ୍ପାଦନ ଏବଂ ପଶୁପାଳନ ବଜାର ଏବଂ ଆଇନ 2017 ନାମରେ ଏକ ଚିଠା ପ୍ରସ୍ତୁତ କରାଯାଇଛି। ଯାହାକି ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖିବାକୁ ଗଲେ ଯାହାକି କୃଷକମାନଙ୍କର ଉତ୍ପାଦନ ପନିପରିବା ଚାଷଠୁ ଆରମ୍ଭ କରି ସମସ୍ତ ସାମଗ୍ରୀ ଏବେ ଚାଷୀମାନଙ୍କର ଉତ୍ପାଦନ ମୂଲ୍ୟ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସମାନ ମୂଲ୍ୟରେ ସବୁ ଜାଗାରେ ମିଳିବାକୁ ଯାଉଛି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର, ଚଳିତ ବର୍ଷ କଳାହାଣ୍ଡି ଜିଲ୍ଲାରେ ଖରିଫ ଧାନ ସଂଗ୍ରହ ନଭେମ୍ବର 15 ତାରିଖରୁ 236ଟି ମଣ୍ଡିରେ ଆରମ୍ଭ ହେବ। ସେଥିପାଇଁ ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରଶାସନ ସବୁ ପ୍ରକାର ବ୍ୟବସ୍ଥା କରିସାରିଥିବା ଜିଲ୍ଲା ଯୋଗାଣ ବିଭାଗ ଅଧିକାରୀ ଅଶୋକ କୁମାର ଦାସ ପ୍ରକାଶ କରିଛନ୍ତି। ଚଳିତ ବର୍ଷ ଖରିଫରେ ଯାହାକି ଧାନ କିଣା ଚାଉଳ ସଂଗ୍ରହ ପାଇଁ 21,04,000 କୁଇଣ୍ଟାଲ ଲକ୍ଷ୍ୟ ଧାର୍ଯ୍ୟ ରଖାଯାଇଛି। ଯାହାକି ଏବେ କଳାହାଣ୍ଡିରେ ନଭେମ୍ବର 15 ତାରିଖରୁ 236ଟି ମଣ୍ଡିରେ ଏବେ ଧାନ ସଂଗ୍ରହ କରାଯିବ। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର, କରୋନା ଟିକା ଉପରେ ଗବେଷଣା ପାଇଁ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ଜୈବ ପ୍ରସ୍ତୁତି ବିଭାଗକୁ 900 କୋଟି ଟଙ୍କାର ଅନୁଦାନ ଘୋଷଣା କରିଛନ୍ତି। ଏ ସମ୍ପର୍କରେ ଘୋଷଣା କରି କେନ୍ଦ୍ର ଅର୍ଥମନ୍ତ୍ରୀ ନିର୍ମଳା ସୀତାରମଣ କହିଛନ୍ତି ଯେ ଯାହାକି ଏହି ଅନୁଦାନ କେବଳ କରୋନା ଟିକା ଗବେଷଣା କାମରେ ବ୍ୟବହାର କରାଯିବ। କରୋନା ଟିକା ଉପଲବ୍ଧ ହେଲେ ଟିକା କିଣା ଓ ଆବଣ୍ଟନ ଲାଗି ସରକାର ଅଲଗା ଭାବେ ବ୍ୟୟ କରିବେ ବୋଲି ସୂଚନା ମିଳିଛି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର, ସମସ୍ତ ଚାଷୀ ଭାଇମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଖୁସି ଖବର। ଓଡ଼ିଶାକୁ ବାତ୍ୟା ଆମ୍ଫାନ ପାଇଁ 128 କୋଟି ଟଙ୍କାର ଅତିରିକ୍ତ ସହାୟତା ରାଶି ଘୋଷଣା କରିଛନ୍ତି କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର। ଓଡ଼ିଶା ସମେତ ପ୍ରାକୃତିକ ବିପର୍ଯ୍ୟୟ ପ୍ରଭାବିତ 6 ରାଜ୍ୟକୁ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ସହାୟତା ରାଶି ଘୋଷଣା କରିଛନ୍ତି। ବାତ୍ୟା ଆମ୍ଫାନ ପାଇଁ ଓଡ଼ିଶାକୁ 128.23 କୋଟି ଟଙ୍କାର ଅତିରିକ୍ତ ସହାୟତା ପ୍ରଦାନ କରାଯିବା ନେଇ ଘୋଷଣା କରାଯାଇଛି। କେନ୍ଦ୍ର ଗୃହମନ୍ତ୍ରୀ ଅମିତ ଶାହାଙ୍କ ଅଧ୍ୟକ୍ଷତାରେ ଉଚ୍ଚସ୍ତରୀୟ କମିଟି ଏହାକୁ ଅନୁମୋଦନ କରିଛନ୍ତି। ଏବେ ସମସ୍ତ ଚାଷୀମାନଙ୍କୁ ଖୁବ୍ ଶୀଘ୍ର ମିଳିବାକୁ ଯାଉଛି ସେମାନଙ୍କ ସହାୟତା ରାଶି। ଯାହାକି ପୂର୍ବରୁ ଜାଣିଥିବେ ଅଗଷ୍ଟ ମାସରେ ଯାହାକି ବର୍ତ୍ତମାନ ବହୁତ ସାରା କ୍ଷତି ହୋଇଥିଲା ଯାହାକି ବାତ୍ୟା ପ୍ରଭାବରେ ହେଉ ଆପଣଙ୍କ ବନ୍ୟା ପ୍ରଭାବିତ ଚାଷୀମାନଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଯାହାକି 33% ଫସଲ କ୍ଷତି ହୋଇଛି ସେମାନଙ୍କୁ କ୍ଷୁଦ୍ର ଏବଂ ମଧ୍ୟମ ଚାଷୀଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ସହାୟତା ମିଳିବାକୁ ଯାଉଛି। ସେହିପରି ଅଣଜଳସେଚନ ଜମି ଲାଗି ହେକ୍ଟର ପିଛା 6,800 ଟଙ୍କା ଇନପୁଟ୍ ସବସିଡି ମିଳିବ। ସେହିପରି ଜଳ
10 जमी लगी 13,500 मिल 12 मासी फसल 18,000 टंका मिलबनी सूचना मिली। सहित राज्य अन्य चाषी मान जो सब क्षयक्षति होती से उचित सहायता मिलने घोषणा आसी जहाँकि केंद्र सरकार एवं मंजूरी कर 128 कोटी जैक टंका जैक समस्त चाषी को खूब शीघ्र जैक जो मान रिपोर्ट जाइए सब टंका खूब शीघ्र मिलवाक जाऊँगी। समस्त व्यवसाय समस्त दुकानी आरंभ करी नुआ बिजनेस बा नुआ दुकान करुवा लोक खुशी खबर जहाँकि एवं समस्त को मिल सहायता जहाँकि केंद्र सहायता जहाँकि ई मुद्रा लोन पूर्व समस्त जानी जे ई मुद्रा लोन रे जे कोरोना आर्थिक संकट भितर जो सब दुकान बा नुआ दुकान करने चाहते बा टंकार आवश्यक पड़ी समस्त को एणिक सहायता मिल पार जहाँकि बर्तमान कारोबार पुणी आरंभ करने को चाहता लोक अथवा पुराना व्यवसाय को गति देवा लगी सरकार अनेक पूर्व 10 लाख टंका पर्यंत ऋणर व्यवस्था करछंती जैकि प्रधानमंत्री ई मुद्रा लोन जरिए एपरिक व्यवसायी मैंने ऋण नहीं पुणी पूर्वपरी निजर कारोबार करें। ई मुद्रा योजना रे ऋण समस्त बैंक और माइक्रो फाइनान्स कंपनी मिलूँ। शिशु किशोर और तरुण लोक स्कीम रे व्यवसायी ऋण नहीं पुणी कारोबार गति दे पारे बोली सूचना मिली जैकि एवं ई मुद्रा लोन जरिए आपंकर जो एज जो सब आपंकर रही सिस्टम से सिस्टम अनुसार आपने निकटस्थ बैंक आपने लोन टी नहीं पारे जैकि आपको बहुत कम इंटरेस्ट रोचे जैकि समस्त खुशी खबर। धोनी करेंगे कुकुड़ा चाष क्रिकेटर सन्यास नेबा पर एवं नुआ नुआ रुचि को आपणाउछंती भारतीय क्रिकेटर टीम पूर्वतन अधिनायक महेंद्र सिंह धोनी क्रिकेटर जवान जवान किसान आउ एवं जैकि कड़कनाथ कुकुड़ा चाष प्रेम धोनी जैकि मध्यप्रदेश झांपुआ जिलार परिचय जैकि कड़कनाथ को धोनी रांची स्थित निज फार्म हाउस रे पालिबा को जाउछंती एथिपाई से आगामी टंका देवा सहित 2000 कड़कनाथ कुकुड़ा छुआर ऑर्डर मत देइथिबा सूचना मिली। परवर्ती खबर मदरे भासिला गाँ दाण्ड हजार हजार लिटर मद एवं मदपोचा नष्ट कला अबकारी विभाग मदर परिमाण एते रही जे गाँ दाण्डे वर्षा पानी भली यह भाषिबार देखा मिली। कटक जिला आठगड़ अंचल कोरंगा गाँव में जहाँकि घटनाटी घटी एने खबर पाई कटक जिला प्रशासन जैकि एवं अबकारी विभाग मिलित भाव चढ़ाऊ कर विपुल परिमाण मद जबत कर नष्ट करछंती। किछि दिन तले गाँव में जहाँकि जेसीबी लगाई मद भाटी बंद करा जाइतला किंतु दिन कईटा पर पुणी से चित्र सामान चित्र पुणी देखा मिली एमती तो देखा गले काली खबरटी प्रसारित होता आपणकर बहुत सारा कमेंट आसाला कि मद बर्तमान ओडिशा रे बंद करा जाऊ तो ओडिशा रे देशी आ विदेशी मत ओडिशा रे कारोबार संख्या दिन को दिन बढ़िया लगी तो आपण मतामत कौन जे आम ओडिशा रे मद बंद होगा नहीं निश्चय कमेंट कर जनइबे। परवर्ती खबर राज्यवासी खुशी खबर आज आपण जिलूर केते जन व्यक्ति कोरोना सुस्थ होती जानी रखु आज ओडिशा रे 1504 जन व्यक्ति सुस्थ होती यही संख्या को मिसाई ओडिशा रे टोटाल सुस्थ संख्या पहुँचला 2,95,245 को वृद्धि पाई। आज सुंदरगढ़ सर्वाधिक 139 सेहीपरि खोर्धा जिलूर 127 जन सुस्थ होती कटक 122 जन सुस्थ होती मयूरभंज 93 अनुगुल 76 नुआपड़ा 76 बलांगीर 75 पुरी 72 बरगढ़ 68 मालकानगिरी 60 जगतसिंहपुर 59 केन्द्रापड़ा 57 झारसुगुड़ा 53 केन्दुझर 44 कलाहांडी 37 संबलपुर 37 नयगढ़ 36 बालेश्वर 35 ढेंकानाल 34 जाजपुर 34 भद्रक 31 कोरापुट 28 सोनपुर 18 गंजाम 17 नवरंगपुर 14 कंधमाल 13 देवगढ़ 6 रायगढ़ 6 गजपति 5 बौद्ध 2 जन व्यक्ति सुस्थ होती से राज्यपुर 30 जन व्यक्ति सुस्थ होती। परवर्ती खबर एबे समस्त झील कन्या को मिल 11,000 टंका जदि आपण घरे के झील कन्या छोट झीटी अच्छी बा आपण एबे झीटी जन्म होती तो आपण को 11,000 टंकाटी मिल पार ए तो टंकाटी ए टंकाटी किए देउची ता सहित ए टंका बर्तमान देखा गले आपको ये टंका केते दिन पर पाइबे ता सहित आपण माने ए टंका केमिति पाइबा पे हेले अप्लाई केमिति करिवे ए खबर रे बर्तमान बहुत सारा लोकंकर पूर्वरु मते द्वंद्व थला आ मते ए खबरटी बहुत बर्तमान देखा गले लोकंकर कमेंट आस्तला कि ए खबरटी रे केमिति कोन अप्लाई करिवे हमको से विषय रे बतांतु
जदि आपण घरे झीटी अच्छी तो आपको मिल पार 11,000 टंका से आपको गोटे सिंपल भाव गोटे ऑनलाइन रे आपको फॉर्म टी भरवा पड़ो से फॉर्म भरवा आपको कौन प्रकार देय देवा पड़ो ना। तो बर्तमान ये टंकाटी आपको जेनेक्स संगठन देउछंती जहाँकि बर्तमान भारतर कोण अनुकोण में जेकोसी झीटे जन्म हेले जदि से ये वेबसाइट रे आपण मैंने जदि फॉर्म टी भरुंट तो आपको जो तारीख नहीं आप भरी थे से तारीख नहीं कि 18 वर्ष जब कंप्लीट हो से डेट में आपंकर जहाँकि आप अकाउंट नंबर जो देते से अकाउंट में 11,000 टंका क्रेडिट हो वेबसाइट जाकि पुणी आपको बाय करने को हम। तो बता देखिए गले वेबसाइट हूँ आप जाणी रखु आपको आप्लाय करने आप मोबाइल हो पीसी हो आपको जनसेवा केन्द्र जो ऑनलाइन रे केन्द्र आप्लाय करा से जगह करेंगे बहुत इजी तरीका हो। तो से आपको छोट मोट डॉक्यूमेंट लगुच सर्टिफिकेट वगैरह लगुच। तो www.genexild.com को जाने बुझीपारे www.genexild.com ये वेबसाइट रही ये वेबसाइट जाकि आपन झीर डिटेल्स सब देवा पड़ो सीटे देलापर आपंकर जैकि आप्लाय हो जहाँफल आपने टंकाटी पाइपर। तो निश्चित भाव समस्ते आप्लाय करूँ आर मत समस्ते फायदा उठातु जहाँकि देशर कोण अनुकूल नियम लागू कराई 1,50,000 नेटवर्क मत पार्टनरशिप करा जहाँकि ये टंका बर्तमान देखा गले जहाँकि जेनेक्स संगठन देउछंती।